Guys, it's day 2 of trying food items that I haven't tried yet. तो गाइज मैं ना के ड्रामा से बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड थी, पर अब मैं सी ड्रामा से भी हो चुकी हूँ। और मुझे लगता है यहाँ पर जो कन्वीनियंस स्टोर होते हैं कितने अच्छे होते हैं। मतलब यहाँ तो पूरी फुल पैकेज मील मिल जाती है, इतने क्यूट क्यूट से फूड आइटम्स, वो भी इतनी अच्छी पैकेजिंग के साथ। मुझे लगता है ना इंडिया में भी बहुत सारे कन्वीनियंस स्टोर खुलने चाहिए जो 24 आवर मतलब खुले रहें, और मैं ना रात के 2-2 3-3 बजे कहीं पर भी जा सकती हूँ लेने के लिए कुछ भी जो मेरा मन हो। अगर हम इस के बॉम्ब की मीगो रैंक पे आते हैं गाइस, ये बिल्कुल भी टेस्टी नहीं थी। पता नहीं मैंने इसको 6 क्यों दिए, 4 ही दूंगी मैं।